डियर स्टूडेंट यू आर ऑल वेलकम टू प्रोफेसर बायोलॉजी टुडे आम स्टार्ट करिबा फर्स्ट ईयर बायोलॉजी फर्स्ट ईयर जूलॉजी तो जूलॉजी रो डिफरेंट ब्रांचेस अच्छी जूलॉजी रो सब इंपोर्टेंट पॉइंट्स अच्छी जोड़ो को जानिले तुम जूलॉजी को वेरी इजी लगे और सहज तुम बुझीपारे तो प्रथम आमको जानवाक पड़ो व्हाट इज बायोलॉजी तापर आम जूलॉजी को जी व्हाट इज बायोलॉजी बायोलॉजी कौन बायोलॉजी मीन्स इट इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स और हमें कही परबे इट इज द स्टडी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स दैट मीन्स मेबी द प्लांट्स एंड एनिमल्स तो बायोलॉजी स्टडी ऑफ प्लांट एंड एनिमल्स दैट मीन्स बायोलॉजी रे तो बॉटनी भी पढ़ एंड जूलॉजी पढ़ दैट मीन्स बायोलॉजी इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट तो बायोलॉजी को हमें डिवाइड कर दबा दी भाग रे गोटे होची बॉटनी और जूलॉजी तो आम बॉटनी अर्थ कौन बॉटनी मीन्स इट इज द स्टडी ऑफ प्लांट्स तो बॉटनी चैप्टर केवल प्लांट्स विषय पढ़ जूलॉजी केवल एनिमल्स विषय ही पढ़ दैट मीन्स इट इज द स्टडी ऑफ प्लांट स्टडी ऑफ प्लांट एंड जूलॉजी इज द स्टडी ऑफ एनिमल्स जूलॉजी द स्टडी ऑफ एनिमल्स तो जूलॉजी रे डिफरेंट एनिमल्स रे डिफरेंट एस्पेक्ट ऊपर आलोचना करा जइबो वा पढ़िबो तो प्रथम आमे बायोलॉजी कथा चिंता करिया बायोलॉजी डिराइव फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड दीटा ग्रीक वर्ड वा सिचि बायोलॉजी शब्द डिराइव फ्रॉम टू ग्रीक वर्ड टू ग्रीक वर्ड One number one is bios and number two logos. The term biology derived from two Greek words bios and logos. So what is the meaning of bios? Greek re, Greek word re. Greek language re, bios means life. Life of living organisms or life. Logos means to study. That means it is the study of living organisms. So biology is the study of living organisms. Living or living organisms are you. So plants bhi padhiye and animals bhi padhiye. The term biology is coined by kiye coined karthile namakaran kiye karthile biologist ko differently separately independently bhabre Lamarck and Treviranus. The term biology was coined by Lamarck and Treviranus. तो लामार्क एंड ट्रेविरनस कॉइन करथिले बा नामकरण करथिले बायोलॉजी टर्म ताकू इंडिपेंडेंटली अलग-अलग भाबे से कॉइन करथिले इंडिपेंडेंटली ओके तला में जानी गेले बायोलॉजी टर्म को के कॉइन करथिले नामकरण के करथिले लामार्क एंड ट्रेविरनस इंडिपेंडेंटली करथिले टर्म ताकू कॉइन एंड बायोलॉजी टर्म Right from the two Greek words that is bios and logos, definition kuchi kon, it is the study of living organisms. Living organisms are all plants and all animals. So, aage padhiba zoology. The zoology is the study of animals. So, aage start kariba zoology.
जूलॉजी। The zoology term, the term zoology is derived from two Greek word. Dita Greek word was chi? Derived from two Greek word. One is June and is logos. It dita hoche Greek word and June ro ortho its means is animal. Animal. Animals. And logos ra meaning hoche to study. Study. That means what is the definition of the zoology? It is the study of animals. It is the branch of science which deals with the study of animals. It is the branch of science. It is the branch of science which deals with the study of animals. और अब shortly कही परिवा study of animals. तो zoology दीटा Greek word रोज ची जोटा क्या हमें कोई दीटा Greek words दीटा Greek word रोज ची जहाँ पर हमें कुछ June and logos and June रोज हो ची animals and logos रोज हो ची to study. So, what is the definition of the zoology? This is the, it is the branch of science which deals with the study of animals. Shortly, कोई बात study of animals. अर्थात ओडियरे कोई ले प्राणी विज्ञान. Okay. तो who is the father of zoology? Zoology बा प्राणी विज्ञान रो father की. अर्थात जनों को बोले कोच चंदी कह को आमे प्राणी विज्ञान रो से वो चंदी Aristotle. Aristotle is regarded as father of zoology. Aristotle is regarded as father of zoology. Aristotle ku zoology father को है Aristotle regarded as father of zoology. Why Aristotle regarded as father of zoology? Because first time Aristotle described 500 animals types in his book Historia Animalia. तो Aristotle को गुटे book publish ही थला जागो कौन थी Historia Animalia. ये Historia Animalia book से Aristotle 500 animals विषय रे लिखे थे. वो से बॉयटा मतलब पब्लिश ही इतना से बुक्स रो ना होची हिस्टोरिया एनिमली. तो सही थी पहिं जेतु फर्स्ट टाइम इतने बड़े एनिमल्स विषय से धारणा दे थी ले 500 एनिमल्स विषय रे तेरे मतलब को आमे कोचन थी फादर ऑफ जूलॉजी. तो व्हाई अरिस्टोटल रिगार्डेड एज फादर ऑफ जूलॉजी बिकॉज ही डिस्क्राइब 500 एनिमल साइज डिस्क्राइब 500 एनिमल्स टाइप्स animals type in his book Historia Animalia. Historia Animalia. First time सेट पहिं Aristotle को father of zoology को ही पहुंची बाद zoology रो जानने को बोलिया भी कहीं परिवा. ओके नेक्स्ट हम आगो कुचिबा डिफरेंट ब्रांचेस पर पढ़िया जूलॉजी रो ब्रांचेस. तो व्हाट आर द ब्रांचेस ऑफ द जूलॉजी? Branches of zoology. So today we'll discuss about the first branch, that is pure branch of zoology. Pure branches.
तेल प्योर ब्रांचेस रे हम पढ़ीबा द जनरल एस्पेक्ट ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिजम्स द प्योर ब्रांचेस डील्स विद द जनरल एस्पेक्ट ऑफ द लिविंग ऑर्गेनिजम तले दिस प्योर ब्रांच डील्स विद जनरल एस्पेक्ट ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म तो प्योर ब्रांच रे हमें जनरल एस्पेक्ट पढ़ीबा लिविंग ऑर्गेनिज्म रो तो फर्स्ट हमें स्टार्ट करीबा जी फर्स्ट ब्रांच स्टार्ट करीबा नंबर 1 मॉर्फोलॉजी morphology the morphology is the study of external structure of animals external structure of the animals the first study of external structure of animals external structure of animals that means external structure kahile bahar ra jitiki bi gathanik achi bahar ra jitiki ami structure dekhiba jinte look at me my external feature is which you can see with your naked eye jaha tumi nijo akhire ba khola akhire dekhi parucho pratip sam karo tale kon kon dekhi parucho तो एक्सटर्नल जी हम एक्चुअली देख परबा प्रदीप सर का दिरा हाथ अछि टू हैंड टू लेग्स हेड टू आइज नोज दीज आर द एक्सटर्नल फीचर्स ऑफ द प्रदीप सर जस्ट लाइक दिस एनी एनिमल्स रो कोनसी मॉर्फोलॉजी कहिले तार बाहर रो स्ट्रक्चर को बुझिबो जो गुडी को तमे निजो आखी रे तमे देखि पाउछ व्हिच यू कैन सी विथ योर नेकेड आई द स्ट्रक्चर व्हिच यू कैन सी योर नेकेड आई दैट इज द एक्सटर्नल फीचर्स और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर दैट इज मॉर्फोलॉजी तो जदि ऑबवियसली हम जदि कहि पा गोटे प्राणी बा गोटे एनिमल्स रो मॉर्फोलॉजी विषय को तो मॉर्फोलॉजी कहले तार बाहर बा एक्सटर्नल फीचर्स गुडी को तमे जोडा देखि परछ ता ऊपर कहबो ओके जिमति कहली मो न निज आखिरे जहा देखिबा सेटा होची एक्सटर्नल फीचर्स जोटा हम देखि परि माने दीज आर नॉट द मॉर्फोलॉजिकल स्ट्रक्चर एक्सटर्नल फीचर्स तो यू जी स्टडी ऑफ एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल्स व्हिच वी कैन सी विथ नेकेड आई व्हिच वी कैन सी with our naked eye तले हम निजो आखिरे जहां हमें देखि परबा स्ट्रक्चर्स गोटे एनिमल्स को नजर करले बा देखिले हमें जहां स्ट्रक्चर को देखि परबा सी होची तार एक्सटर्नल फीचर्स और द मॉर्फोलॉजी तो मॉर्फोलॉजी इज द स्टडी ऑफ एक्सटर्नल स्ट्रक्चर ओके नेक्स्ट नंबर 2 एनाटॉमी एनाटॉमी तले एनाटॉमी रो एनाटॉमी ब्रांच रे हम कोन पढिबा एनाटॉमी इज द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द एनिमल्स इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल्स व्हिच वी कैन नॉट सी इंटरनली जो स्ट्रक्चर उडिक थिबो ताको आमे केबे भी देखि परिबा ने बिकॉज़ दीज आर प्रेजेंट इनसाइड आवर बॉडी सपोज मु जदि कहिबी इंटरनल स्ट्रक्चर उडिक आमे भीतर कोन अछि इंटरनल स्ट्रक्चर कहिले देयर मे प्रेजेंट इन द लंग्स इंटरनल स्ट्रक्चर स्टमक लिवर हार्ट दिस आर द इंटरनल ऑर्गन्स व इंटरनल स्ट्रक्चर व्हिच वी कैन नॉट सी आमी केबे भी देखि पारु ना दिस स्ट्रक्चर गुडी को तले जो अंग गुडी को वो जो ऑर्गन गुडी को आमो बॉडी भितरे अछि बा आमो शरीर भितरे अछि जहा को आमी देखि पारु ना हती सेही ऑर्गन को कहिबा आमी एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर और एनाटॉमी और दैट इज द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द बॉडी तो एनाटॉमी रे कोन पढाबे इट इज द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द एनिमल्स द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ एनिमल्स व्हिच वी कैन नॉट सी
with naked eye. तले इंटरनली जो ऑर्गन गुड़ी का हम बॉडी भीतर अछि ताको हम केबे देखि परिबा नहीं बिकॉज़ दीस आर प्रेजेंट इनसाइड आवर बॉडी तो दैट इंटरनल ऑर्गन्स गुड़ी को गुड़ी को हम कहबा एनाटॉमी बायोटेक्निकल स्ट्रक्चर्स तो एनाटॉमी ब्रांच रे तो हम पढियो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द एनिमल्स ओके क्लियर अप टू दिस नेक्स्ट हम आगु बुझिबा नेक्स्ट नंबर 3 हम पढियो साइटोलॉजी साइटोलॉजी ब्रांच साइटोलॉजी The branch cytology. So it is the study of structure and function of the cells and cell organelles. The structure and function of the cells and cell organelles. Study of structure and function of cells and cell organelles. Cell organelles. The structure and function of cells and cell organelles. एगुडी को आमे cytology branch रे पढ़ियो. Cytology branch is the study of structure and function of the cells and cell organelles. एट गुडी जिनसे जानो. Structure माने कौन and function माने कौन. Structure माने यार गठन यार external structure हो internal हो structure माने यार गठन का जिनसे बोल का and function माने हो ची कार्य. तले सेल्स गुड़ी का स्ट्रक्चर शेप एंड साइज एंड देयर फंक्शन बा कार्य ए गुड़ी को आमे को ब्रांच रे पढ़िबा साइटोलॉजी तो साइटोलॉजी इज द स्टडी ऑफ स्ट्रक्चर एंड फंक्शन ऑफ सेल्स एंड सेल ऑर्गेनेल्स तो एटी गुड़ी जिंस मो कहि हु इज द फादर ऑफ सेल्स सेल को प्रथमे की बाहर करथि तो माने पढ़िथिबा आगरे भी ओडिया रे भी पढ़िथिबो तो साइटोलॉजी रो फादर बा सेल्स को डिस्कवर करथिले की रॉबर्ट हुक फादर ऑफ साइटोलॉजी father of cytology by cells cytology Robert Hooke tale Robert Hooke is regarded as father of cytology because cells ko prathame sahi discover kortile cytology ba cells ko sahi discover kortile next number 3 number 4 histology Number four branches histology. Histology is the study of tissues. So, what is tissue? Tissue meaning what? The collection of the group of cells that is tissue. अर्थात किसी कोशर समाहारे tissue formation ही था. तो tissue हमें कहाँ को कही बा? ना कोशर गुड़ी का समाहारों को हमें tissue कही बा. That means collection of group of cells that is tissue. तो किसी कोशर को नहीं कि tissue ही था, किसी tissue को नहीं कि अंग ही था, बा organ ही था. ये कथा तुम आगुरी भी जानी थी वो तो हिस्टोलॉजी का मतलब कौन ना हिस्टोलॉजी इज स्टडी ऑफ टिश्यूज इट इज स्टडी ऑफ टिश्यूज स्टडी ऑफ टिश्यूज तो हु इज द फादर ऑफ टिश्यू टिश्यू प्रथमे किए बाहर करथिले टिश्यू रो जन्मदाता किए बट टिश्यू रो फादर होचंति किए तो Father of tissue is father of histology or tissue. Father of tissue. Tissue is a father of chanti. Mary Francois Xavier Bichet. Mary Francois. Xavier Bichet shortly ame kahi pariba mf bichet shortly jodi ame kahiba mf bichet mf bichet mary francois xavier bombay to pune porjanta line lagichi mary francois xavier bichet shortly jodi ame kahiba mf bichet तो मेरी फ्रांकोइस जाबर बाइचेट और एमएफ बाइचेट इज रिगार्डेड एज फादर ऑफ टिश्यू ओके नेक्स्ट फिजियोलॉजी
फिजियोलोजी तो ये गोटे ब्रांच फिजियोलोजी रे हम पढ़वा स्टडी ऑफ फंक्शन ऑफ डिफरेंट ऑर्गन्स एंड ऑर्गन सिस्टम तो आम शरीर भितर आम बॉडी भितर डिफरेंट ऑर्गन्स अछि ऑर्गन का मतलब अंग तो डिफरेंट अंग बा ऑर्गन्स गुड़ी कर फंक्शन को आमे पढ़िबा इट इज द स्टडी ऑफ फंक्शन ऑफ डिफरेंट ऑर्गन्स एंड ऑर्गन सिस्टम ऑर्गन सिस्टम कौन हुए ना ऑर्गन गुड़ी को मिसी के ऑर्गन सिस्टम परमिशन करो तो जेंति कहबा ऑर्गन ऑर्गन मिसी ले ऑर्गन सिस्टम हिजे तो ऑर्गन गुड़ी कर एरे ऑर्गन सिस्टम गुड़ी कर फंक्शन को आमे पढ़िबा फिजियोलॉजी तो फिजियोलॉजी इज द स्टडी ऑफ फंक्शन ऑफ फंक्शंस ऑफ डिफरेंट ऑर्गन्स एंड ऑर्गन सिस्टम स्टडी ऑफ फंक्शंस ऑफ डिफरेंट ऑर्गन्स एंड ऑर्गन सिस्टम दैट इज फिजियोलॉजी फिजियोलॉजी रे पढ़ नेक्स्ट नंबर 6 नंबर 6 जेनेटिक्स जेनेटिक्स स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन तले जेनेटिक्स इज द स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन तो आमक बुझे पड़े फास्ट रे व्हाट इज हेरिडिटी एंड व्हाट इज वेरिएशन तो हेरिडिटी जहाँ को हमें ओडिया में कहवा वंशानुक्रम हेरिडिटी मतलब द कैरेक्टर व्हिच ट्रांसमिट फ्रॉम पेरेंट्स टू द ऑफस्प्रिंग तो जेनेटिक्स ब्रांच से बड़ा स्टडी ऑफ हेरिडिटी एंड वेरिएशन तो फर्स्ट व्हाट इज हेरिडिटी एंड व्हाट इज वेरिएशन ए दिरा जिन सब पे हम क्लियर हबा ता पर हम जेनेटिक्स को पढ़ो तो हेरिडिटी माने द कैरेक्टर व्हिच ट्रांसमिट फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग पेरेंट रो अर्थ होची पितामाता एंड ऑफस्प्रिंग रो अर्थ होची संतान बा चिल्ड्रन तो बापा मां को थारु जो कैरेक्टर गुडी को पिला छुआ को पाखु को ट्रांसमिट करे तले हमें कहबा सेटा हेरिडिटी हला बोली द कैरेक्टर व्हिच ट्रांसमिट from parents to offspring that is the heredity okay to heredity kon heredity that means the characters which transmit from parents to offsprings these are called the heredity the jo character gudika parents to offspring ko transmit hoita hai that is the heredity or vamsankram to emiti bhi kichi character thai pura nu alpa kichi character jode ki papa manga tharu pila chonga ko jai thai through the gametes je tore gamete transport hui fusion hui ke samare chromosome रे किछ कैरेक्टर सुनको चाहे थे बात जीन गुडी को कैरी करते किछ कैरेक्टर तो नेक्स्ट हु जी कॉल्ड वेरिएशन वेरिएशन तो अर्थ हु जी डिफरेंशिएशंस तो वेरिएशन माने हु जी कौन नॉट टू इंडिविजुअल्स आर एग्जैक्टली सिमिलर और अलाइक दिस दुनिया रे एमिति केही नाथि जे के एग्जैक्टली सिमिलर तो गोटे एसन केबे भी कहि परिबनी जे मु भी केबे कहि कहि परिबनी जे मु एग्जैक्टली मो फादर सहित सिमिलर बोली एंड गोटे जे पिला केबे कहि परिबनी ते मदर सहित एग्जैक्टली सिमिलर बोली तो किछ ना किछ डिफरेंस बा फरक आमे देखे पाइबा बापा मां मा थारु पिला को पाछे तो से जो वेरिएशन थाय इवन इन द ट्विन्स आल्सो ट्विन्स बा जाड़ा पिला को पाखरे बा ट्विन्स पाखरे भी आमे एग्जैक्टली सिमिलर देख पाइबा नै जतियो लागु थो दि जणा समान परिका देखा होचती किंतु बहुत गुडा थियो देखिबो तमे नजर करकी तार डिफरेंस किछि थियो
either maybe the hair color different type pare nal eyes color different type pare nal skin color different type pare nal height difference type pare such as behavior difference type pare kichi ta difference ame mark karibe and that is the variation okay the variation ro artho huchi kon difference इस दुनिया में ऐसा कौन सा लड़का लड़की नहीं है जो एग्जैक्टली सिमिलर टू हिज फादर एंड मदर कि भी फादर मदर से तो एग्जैक्टली सिमिलर है तो कहीं भी सिमिलर ही परिवेन तो किछ ना किछ डिफरेंसेस रहइबो किछ ना किछ पार्थक्यता रहइबो किछ ना किछ वेरिएशन रहइबो एंड सेम वेरिएशन वो जे दिया बॉडी रे कहिबा विभेदता है ना अलग अपन डिफरेंसेस तो वेरिएशन मींस difference between group and individual the difference between two individuals jo alaga pana thai dita individuals ra difference thai di jana ko bhitare seita hochi variations तो ए हेरिडिटी एंड वेरिएशन को नहीं कि जेनेटिक थे ही नहीं तो जेनेटिक्स तरफ फादर की हु इज रिगार्डेड एज फादर ऑफ जेनेटिक्स यदि यदि हम फादर ऑफ जेनेटिक्स देखिबा तो फादर ऑफ जेनेटिक्स हो चुकी कि जिजे मेंडल फादर हो चुकी जिजे मेंडल अर्थात ग्रिगर जहान मेंडल रिगार्डेड एज फादर ऑफ जेनेटिक्स तो जीजे मेंडल वाज वेरी मच फॉन्ड ऑफ और इंटरेस्टेड फॉर द क्रॉस ब्रीडिंग ऑफ द प्लांट्स एक्चुअली जीजे मेंडल जड़े मॉन्क थिले ही वाज मॉन्क इन द मोनेस्ट्री ऑफ ऑस्ट्रिया इन ब्रूम तो ऑस्ट्रिया रे जड़े मॉन्क थिले अर्थात से जड़े आश्रम रे सन्यासी थिले जीजे मेंडल बट ही इज ए वेरी इंटरेस्टेड फॉर द क्रॉस ब्रीडिंग ऑफ द प्लांट्स प्लांट्स रो क्रॉस ब्रीडिंग ऊपर बहुत इंटरेस्टेड थिले ये प्लांट को नहीं कि से प्लांट रे क्रॉस करियो से प्लांट को नहीं कि ये प्लांट रे क्रॉस करियो इटा तकर बहुत इंटरेस्ट थिला से आश्रम रे रही कि मोनेस्ट्री रही कि ए सब जित छोड़ के करथिले एवं मते और सक्सेसफुल दे थे बी प्लांट रे तो ताको एक्सपेरिमेंट रे प्रथम प्लांट थिला टी प्लांट बा बुटो मटर गछ रे से प्लांट करथिले या विषय तमे सेकंड ईयर रे पढिबो टोटल्स जेनेटिक्स रे तो जिजे मेंडल होचंती जेनेटिक्स रो फादर ओके नेक्स्ट नंबर 7 इवोल्यूशन इवोल्यूशन तो इवोल्यूशन होची कौन चेंजेस जिम्ति इवोल्यूशन होता होची कौन चेंजेस ओरिजिन ऑफ न्यू स्पेसिस फ्रॉम प्री एक्जिस्टिंग वंस बाय स्लो एंड ग्रेजुअल चेंजेस अर्थात मु एटु गोटे कहि भी आगे लिखि दिए स्टडी ऑफ और ओरिजिन ऑफ न्यू स्पेसिस फ्रॉम प्री एग्जिस्टिंग वन बाय slow and gradual changes to gote nua prani ba nua species ro udgavan hoba ba srushti hoba quote from pre existing one slowly gradually bahut samay lagithai mote gote nua species te formation hobe tapa jeti gote mu gote example debi ame mane we are the human beings वी आर कमिंग फ्रॉम आम जो आंसेस्टर रही चंती आमे कोठु आछंती वी आर कमिंग फ्रॉम दी मंकीज गोरिल्ला एंड चिंपांजी मींस आर एप्स पक आछंती वी आर कमिंग फ्रॉम द मंकीज फैमिली रो आछंती तेनु आमे केमती आछंती
due to evolution. Evolution माने gradual changes ही क्या चीज़ slowly, steadily changes ही की बहुत बड़े character बुरी का changes ही की last को आके सुंदरिया की मन भी सब evolution ही चलती boys and girls. तो ये जो नया species mankind और मनुष्य है गला या को भी हमें evolution कही बैंड evolution is going on. evolution अभी भी चली ची एबे भी तुम्हें नजर करू थो देखियो ह्यूमन बीइंग मानकर हाइट टिके छोटो छोटो हे गलानी आगुरु तुम्हें देखी थो ह्यूमन बीइंग मानकर हाइट सब बडो बडो थिला स्कूल रे भी पढु थुला वाला पिला माने मन सब बडो बडो हाइट हे गिले बडो बडो देखला आडू कोन लागले ने बहुत बडो पिला किंतु एबे लागुची जे स्कूल कोन कॉलेज रे छुआ गुडी भी छोटो छोटो हे गलेनी अर्थात देखियो बहुत छोटो छुआ भी कॉलेज पढिले एबे तुम्हें देखियो मेडिकल सब डॉक्टर माने आछथि निशो दाडी मानन कोन हे छि पूरा कड़िया भयस रे छोटो छुआ वाले देखा होचे आछथि बट आगुर डॉक्टर माने तो डरी होतिले एते बडो पेट काढी के आखी काढी के बसथि हेलो कोनी छि डरो तो एमिति भी डॉक्टर देखाउतला को डर लागुतला अरे मोर पेट बथा होची कहला कहले मो मुंडो बथा होची कहि दोतलो तो एते भी इवोल्यूशन होची इसका मतलब एबे भी इवोल्यूशन होची एवं लोक माने आस्ते आस्ते छोटो मोदे हे गेले कुदर कुदर सुबे गेले तो एमिति भी टाइम आसी परे जे सब मोडे त माने छोटो छोटो हे जो बट ब्रेन का टैलेंट हे तो साथ हे तो जमी मंकड़ मनीष हूँ से सब एनिमल्स इवोल्यूशन ग्रेजुअल चेंजेस सब घटू इवोल्यूशन चेंजेस हो तो चेंज लास्ट गोटे न्यू स्पेसीस फर्मेसन हुए जमी कि मंकीज पाखे विभिन्न चेंजेस ह्यूमन बीइंग रे कन्वर्ट हो गले तो ये प्रोसेस टा सडन प्रोसेस नुह इट्स अ स्लो एंड ग्रेजुअल प्रोसेस टाइम लगे तो जो हम आसिले द ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीशीज फ्रॉम द प्री एग्जिस्टिंग वन मींस आमे मंकी जो आछंती तो स्लो एंड ग्रेजुअल चेंजेस रे आछंती थ्रू टाइम तो बहु वर्ष लागि पारे वर्ष वर्ष लागि पारे एथे हा पे या को आमे इवोल्यूशन कहउछन ओडिया रे कच्चा ओडिया रे कहि या को आमे कहबा विवर्तन ओके नेक्स्ट नेक्स्ट ब्रांचेस नंबर केते एक बते नंबर 8 एंडोक्राइनोलॉजी इज द स्टडी ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड्स और द डक्टलेस ग्लैंड इट इज द स्टडी ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड और या को हमें कोच द डॉकलेस ग्लैंड स्टडी ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड दैट इज एंडोक्राइनोलॉजी तो एटी तुम एंडोक्राइन ग्लैंड जो स्टडी होची एंडोक्राइन ग्लैंड तो प्रथम हमें जानिबो व्हाट इज ग्लैंड तापर एंडोक्राइन ग्लैंड कथा जीवा ग्लैंड कोन व्हाट इज ग्लैंड ग्लैंड मींस व्हाट ग्लैंड कोन तो सिक्रेटरी ऑर्गन ऑफ आवर बॉडी हम शरीर रे क्षरणकारी अंग गुडी को हमें कहिबा ग्लैंड ओके क्लियर क्षरणकारी अंग क्षरणकारी माने जो ग्लैंड बा जो ग्रंथि रु क्षरित होई थाय तक हमें ग्लैंड कहवा तो सिक्रेटरी ऑर्गन ऑफ आवर बॉडी हम शरीर रो सिक्रेटरी ऑर्गन को हम कहवा ग्लैंड मन रखि था ग्लैंड मींस सिक्रेटरी ऑर्गन ऑफ आवर बॉडी कॉल्ड ग्लैंड ओके ग्लैंड्स मे बी डिफरेंट टाइप्स जदि हमें कहबा ग्लैंड कोन कोन अछि त ग्लैंड डिफरेंट टाइप रे अछि त ग्लैंड हमें कहि परबा एक्सोक्राइन ग्लैंड नेक्स्ट एंडोक्राइन ग्लैंड नंबर 3 दैट इज हेटेरोक्राइन ग्लैंड तो ग्लैंड रो अर्थ होची सिक्रेटरी ऑर्गन एंड ग्लैंड में भी फोर थ्री टाइप्स इट हम देखु चंती एक्सोक्राइन ग्लैंड एंडोक्राइन ग्लैंड एंड हेटेरोक्राइन ग्लैंड
तो एक्सोक्राइन ग्लैंड माने कौन? द ग्लैंड व्हिच सीक्रेट्स एंजाइम्स, जो ग्लैंड गुड़ी को एंजाइम सीक्रेशन करंती ताको आमे कहिबा एक्सोक्राइन ग्लैंड। एंड दीज हैव डॉक्स, एमान को डॉक्स थाए। तो गोटे एग्जांपल दोछि एक्सोक्राइन ग्लैंड रो, जेटा कि सीक्रेट ऑफ सालिवा लाळ, सीक्रेट ऑफ स्वेट झाड़, सीक्रेट ऑफ लुह। तो एक्सोक्राइन ग्लैंड एग्जांपल कहले इट मे बी झाड़ एंड इट मे बी लाळ, झाड़ लाळ एंड स्वेट, झाड़ लाळ एंड टीयर्स, अर्थात आमर झाड़ हो आमर लाळ हो कि आखिर लुह हो, एगुड़ी को होची एंजाइम्स। एंड दिस सीक्रेट्स इयर क्वांटिटी टिके अधिक हुए एज कंपैरिजन टू द एंडोक्राइन ग्लैंड। नेक्स्ट एंडोक्राइन ग्लैंड, आम ये पढ़ी स्टडी ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड, तेणु एंडोक्राइन ग्लैंड को अधिक जीवा। ओके, एंडोक्राइन ग्लैंड, एंडोक्राइन ग्लैंड, ओके, एंडोक्राइन ग्लैंड गुड़ी को सीक्रेट करती हार्मोन्स। The gland which secrete hormones, that is endocrine gland. मोने रखे था, जो gland गुड़ी को hormone secretion करती, ताको कहेगा endocrine gland. तो endocrine gland कौन करे? Secretes hormone. Secretes hormones. Different type of hormones वो आमो body रे थाए. Variety hormone आमो body secretion की. जो organ बा जो gland थी hormone secretion करी थाए. ताको आमे कहू जंती एंडोक्राइन ग्लैंड। एट सबोले मटे ता एंडोक्राइन ग्लैंड र डॉक न था, दिस हैव डॉक, दीज आर द डॉकलेस ग्लैंड, दीज आर नॉट डॉक, दीज आर डॉकलेस, एंडोक्राइन ग्लैंड का डॉकलेस, डॉकलेस। क्वेश्चन आस्तो माइंड रे, सर डॉक त माने कोन? तो डॉक र अर्थ होची कोनोसी पाइप व जहां सर्जरी से पोरिंग करते तर सिचुएशन ता। सपोज ये होची गोटे ग्लैंड, सपोज ये ग्लैंड एटी होची सिक्रेशन अछि बा हार्मोन अछि, यार कोनोसी डॉक्ट जेमति कि एक्सोक्राइन ग्लैंड र डॉक थाय एवं तार सिक्रेशन इन डॉक माध्यम बारे से सेल पोरिंग करै थाय। इट इज अ चैनल, इट द टॉप, इट द पाइप लाइक स्ट्रक्चर, एलिवेटर स्ट्रक्चर, जो थे कि थ्रू व्हिच द सिक्रेशंस पासेस हे थाय एवं पोरिंग मध्य हे थाय। तो एंडोक्राइन ग्लैंड र कोनोसी डॉक्स नाही बा एमति का कोनोसी पैसेज बा जो सब्सटेंस बाय जो हार्मोन्स गुडी को नवा पई कोनो सी प्रकार चैनल्स न थाए। तो हार्मोन्स रिलीज फ्रॉम द एंडोक्राइन ग्लैंड एंड डायरेक्टली डिफ्यूज इन द ब्लड, डायरेक्टली रक्त रे मिसि जाए। तो हार्मोन्स गुडी को ब्लड रे डिफ्यूज हेंती डायरेक्टली, तणु तार कोनो सी डॉक्टर आवश्यकता ही पड़े। तो व्हाट इज हार्मोन? जदि आमे कहू छथि सीक्रेट करते हार्मोन, तो हार्मोन माने कोन? Hormone is a chemical substance which produced at one part of the body, amo sharir ro gote part production hoy, but that carry to the target organ through the blood circulations. Rakta sanchalana madhyam re hormone kon kori thai gote target organ ro jothe aavashyak thibo na gote jo organ pakru gote particular pakra jo point ro nei ki se target organ ko jai thai. To hormone ro artho huchi kon? It's a chemical substance. Jodi mu tum kahi bitio hormone bisare hormones no definition kuchi hormone can be defined as the chemical substance which produce at one part of the body which produce at one part of body and carried to target organ through circulation blood circulation माध्यम रे से target organ को जाई था। तो ये हम जानी गले व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द हार्मोन? हार्मोन इज ए केमिकल सब्सटेंस व्हिच प्रोड्यूस एट वन पार्ट ऑफ द बॉडी, हम शरीर रो कोनसी गोटे पार्ट रे से प्रोडक्शन होतबो एंड दैट कैरी टू द टारगेट ऑर्गन, जोठी हम सर आवश्यकता थिबो हार्मोन रो से जगह को से हार्मोन टा चली जबो थ्रू ब्लड सर्कुलेशन, रक्त ताकु लेके फेटी के पहुंच जबो।
तो आमर जो हार्मोन रो जो डेफिशिएंसी थिला बा हार्मोन रो रिक्वायरमेंट थिला तरा फुलफुल हि जीव तेनु हार्मोन टा होची गडी केमिकल सब्सटेंस सेही हार्मोन ओड प्रोडक्शन हिता एंडोक्राइन ग्लैंड रो प्रोडक्शन हिता क्लियर तो एंडोक्राइन ग्लैंड हार्मोन सेक्रेशन करे जे तुमे जानिबो दि एग्जांपल सर दियंतु हार्मोन्स रो तले ग्रोथ हार्मोन कहि परिबा प्रोलैक्टिन हार्मोन कहि परिबा फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहि परिबा लुटिनाइजिंग हार्मोन कहि परिबा डिफरेंट टाइप ऑफ हार्मोन्स गुडी काम रो एंडोक्राइन ग्लैंड सेक्रेशन हि ओके थैंक यू नेक्स्ट हम जीवा एंडोक्राइनोलॉजी परे नंबर 8 वाला नंबर 9 पैलियोन्टोलॉजी इज द स्टडी ऑफ फॉसिल्स तो फॉसिल्स का मतलब क्या व्हाट इज फॉसिल फॉसिल कौन सी डेड रिमेन्स ऑफ द प्लांट्स एंड एनिमल्स व्हिच बुरेड इन द अर्थ लॉन्ग ईयर बहु वर्ष पर्यंत यदि प्लांट्स एंड एनिमल्स रो देहावशेष बा मृतावशेष गुडी को पोती जाए दैट कन्वर्टेड इनटू द फॉसिल्स जको हम ओडिया रे पहुचते जीवस तो स्टडी ऑफ फॉसिल्स को हमें पैलियोन्टोलॉजी ब्रांच रे पढ़ी ओके नेक्स्ट नंबर 9 नंबर 10 10 नंबर 10 पैलियोन्टोलॉजी मैराइन जूलॉजी स्टडी ऑफ मैराइन एनिमल्स दैट इज मैराइन जूलॉजी स्टडी ऑफ मैराइन एनिमल्स अर्थात मैराइन रे बा समुद्र रहुता विभिन्न प्राणी अछन डिफरेंट एनिमल्स अछंती जेते सब एनिमल्स गुडी को मैराइन बा समुद्र रे में देखबो पाइबा सब गुडी को हमरो को ब्रांच रे जीवो मैराइन जूलॉजी तो स्टडी ऑफ मैराइन एनिमल्स दैट इज मैराइन जूलॉजी नेक्स्ट नंबर 11 माइक्रोबायोलॉजी तुम लिवेरिक लिखते हो नंबर 11 माइक्रोबायोलॉजी इज द स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स स्टडी ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स माइक्रो ऑर्गेनिजम्स रो अर्थ को व्हाट इज द मीनिंग ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स माइक्रो ऑर्गेनिजम इज वेरी माइन्यूट ऑर्गेनिजम्स व्हिच वी कैन नॉट सी विद नेकेड आई दीस आर प्रेजेंट एवरीवेयर बट वी कैन नॉट सी विद आवर नेकेड आई दैट मींस माइक्रो अति सूक्ष्म अणु जीव को हमें कहया माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो गुडी को हमें खाली करे मते देख परबा नहीं तो दिस माइक्रो ऑर्गेनिजम इंक्लूड्स दैट इज bacteriology which is study of bacteria virology study of viruses so these bacteria and viruses are included in the microorganisms because these are very minute we cannot see with our naked eye but these are present everywhere sabu jagare mane achanti but ame kebe dekhi pariba nahi teibu ki ame koya microorganism ba khudra ati sukshma anu jivo to sei khudra ati sukshma anu jivo gudi ko ame ko branch re padiba that is microbiology clear up to this next number 12 नंबर 12
12 12 branches is ecology. Ecology is the study of interrelationship between environment and organisms. Study of interrelationship between organisms and environment. The organisms, that means different plants and animals and environment between जो relationship था है तक्को हमें कोई था ecology तो और हमरो environment से तो living organisms रो relation बहुत निबिड था है अर्थात we cannot live or exist without our environment हमो environment व्यतीत हो बाहर environment को छंटे क्या मैं क्यों बच पेरी पाए कि मैं environment भी हम ऊपर किसी मात्रा depend करता है तेरु environment and organism को ये मैं क्यों plants and animals must be related था तो इसमें interrelation था कभी तेरी थी वो जब थी कि हमें oxygen भी ना बच पेरी पाए ना oxygen we are get from the plants and plants carbon dioxide दरकर करें photosynthesis से carbon dioxide डाम पकड़ जाए तो इमिति बहुत किच्छ अच्छी जोड़ के interrelationship रहुची organisms and environment सही तो and that is the ecology से ऐसे branch ecology branch से जोड़ी को पढ़ा जाएगा तो students आज तो समय लेने आज पे ही हमें ऐसी के रखी बा आशा करूँ जो समझते बुझी थी वो तब वो सब मस्ते rewind करी देखी वो एवं बुझे हुए चर्चा करी वो next class रे आपने आगे को भी branches कुछ बा and branches जोड़ी को सही जी बा परे आपने chapter कुछ बा okay today is this much. Thank you.